ले जा भैया ले जा। ये 21 अगस्त 2020 की बारिश। ये बस डूबी हुई, गाड़ियाँ पूरी अंदर, सिर्फ बंदे बाहर। ये नागन चौरंगी है। ये ग्रीन लाइन वाला अंदर का रोड चल रहा है। ये बाहर नागन की झुग्गियाँ ये आ गई, दारुल सुरूर हॉल, वही सामने नागन का पुल।